Hey guys, welcome back to our channel. So today we are gonna make the slime dough and clay sand. You can give them three kinds of names: sand, clay, dough, slime. And we need one dough and one Sensodyne and some detergent powder. So we will try with two things. The detergent will use in two things, but these will use in one thing. So two ingredients slime we are gonna make today. So first of all we will try this Dove slime. So let's get started. So first of all we will open this Dove and we will put it. We need only some. So you can see this, isn't it looking like slime? बिकॉज आजकल विंटर्स हैं और विंटर्स के अंदर चीज़ जो होती है थोड़ी सख्त होती है, तो हमें इसे बहुत सारा मिक्स करेंगे बिल्कुल अच्छे तरीके से. So this is our slime. As you can see, this is not our slime right now, but मैंने इसे डव को बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है. So अब हम इसमें डिटर्जेंट पाउडर डालेंगे 1 spoon. Now we have to mix it. स्लाइम की शेप आ रहा है थोड़ा सा. अभी हम इसमें एक और स्पून डालेंगे. वैसे कि हम इसे डो टाइप का बनाएंगे. जो कोई लोग होते हैं जो फ्लोर से बनाते हैं और जो कि माना जाता है, कोई कहते हैं कि ये खाने की चीज़ें और इसके साथ आप खेल रहे हो, ये कोई अच्छी बात नहीं है. तो हम बता दें कि ये कोई खाने की चीज़ से नहीं बन रहा, तो आप इसे इजीली खेल सकते हैं. और और इसे आप कुछ भी कह सकते हैं. ये जो है, ये मैंने रात को स्लाइम बनाई थी. मैं ऐसी ही चाह रही थी कि मैं कुछ बनाऊं, तो मैंने सर्फ डालती गई. जो सर्फ एक्सेल है, डिटर्जेंट पाउडर है, वो मैं शैम्पू के अंदर डालती गई और मुझे पता ही नहीं चला कि कब ये स्लाइम बन गई. अभी मैं आपको वही रेसिपी शेयर कर रही हूँ. इसमें कोई भी ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी नहीं है और ये कोई फेक भी नहीं है. यू कैन ट्रस्ट अस बिकॉज ये मैंने ख़ुद रात को ट्राई की है. मुझे भी पहले इसका कुछ भी पता नहीं था. ना ही मैंने यूट्यूब से देखी है और ना ही मैंने ये कहीं और इंस्टाग्राम वगैरह से देखी है. अभी हम इसको मिक्स करेंगे और मैं मिक्स करने के बाद आपको बताती हूँ. मैंने जो है ना सारा डिटर्जेंट पाउडर डाल दिया है और ये बिल्कुल खाली हो चुका है. अभी हम इसे मिक्स करेंगे. ये अब हम लोग देखते हैं कि डव वाली स्लाइम इज़ द बेस्ट और सेंसोडाइन वाली स्लाइम बेस्ट है. अभी हमें पता चलेगा. सॉरी, ये नीचे गिर गई थोड़ी सी. अभी हम इसे सही करके मिक्स करेंगे. इसे मैंने थोड़ा हाथ से मिक्स किया क्योंकि ये थोड़ा चिप कर रही थी, तो मेरे हैंड्स गंदे हो गए. मैं हैंड्स वॉश करके आती हूँ. ये मैंने इसे बहुत अच्छे तरीके से मिक्स किया है और मैंने अपने हैंड्स भी वॉश करके आ गई हूँ. जैसे कि आप सबको पता है कि कोविड-19 है और उसमें आप लोगों ने अपनी सेहत का बहुत ख़याल रखना है. अभी हमने इसे मिक्स किया है और इसका ये रिज़ल्ट आया, मतलब ये बिल्कुल पास है. ये आपको ज़्यादातर ये डो लग रही होगी, लेकिन ये स्लाइम भी है और ये डो भी है और ये कॉटन मैजिक क्ले भी है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं. ये this is fast. Let's make the another ones. Let's go. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे पास सेंसोडाइन. अभी हम इसे थोड़ा सा डालेंगे. मैंने इतना ही लिए क्योंकि मैंने इसे ज़रा थोड़ा बनाना है, क्योंकि सर्फ एक्सेल डिटर्जेंट्स आजकल बहुत महंगे हैं और आजकल टूथपेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा महंगे हैं. अभी हम इसे मिक्स करते हैं. Isn't it looking like yogurt, right? अभी हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके सर्फ एक्सेल डालते हैं और हम इसे जल्दी जल्दी मिक्स करते हैं. ये ज़रा जल्दी बन जाएगी आई गेस. और ये भी पास है ये, क्योंकि मैंने ये रात को टूथपेस्ट वाली ट्राई की है. इसका जो है ना कलर आ रहा है थोड़ा थोड़ा लाइट ब्लू टाइप.
आप चाहें तो इसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं, मैं थोड़ी देर बाद डालूँगी, मतलब मैं आप डाल के मैं आपको बता दूँगी। ओह! ये मेरे हाथ के साथ चिपक रही है। इसे मैं थोड़ा-थोड़ा मिक्स करती हूँ, अब मैं इसे हैंड से मिक्स करती हूँ, मेरे हैंड्स ब्यूटीफुल हैंड्स ख़राब हो रही है। आह! इसे मैं हैंड्स में मिक्स करती हूँ, नीचे बहुत गंद हो गया और ये कप्स भी बहुत गंदे हो गए, इन्हें धोएगा कौन? धोएगी पाकीज़ा, जो है मेरी फ्रेंड है, वो भी मेरे साथ ही है, सो वो धोएगी ये बर्तन। या हम उसके साथ भी वीडियो बनाएंगे इंशाल्लाह। एंड अभी ये भी यू कैन सी दिस, इजंट दिस पास? यस इज पास। सो मैं हैंड्स वॉश करके आती हूँ और मैं फिर इसके अंदर फूड कलरिंग डालती हूँ। तो ये रही डव वाली, ये वाली जो है ये डव वाली है, और जो ये वाली है वो टूथपेस्ट वाली है। दोनों ही जो है ना वो पास्ट हैं, और इस पे हम थोड़ा सा भी ये ऑयल लगाएंगे, थोड़ा सा डालडा है मेरे पास ऑयल, अभी आजकल ख़त्म हुआ हुआ है क्योंकि एवरीवन्स नो दैट कि महीने का एंड है। और सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग मैं आपको बताऊं कि मेरी मेरी और मेरी कैमरा मैन जो हैं उन्होंने हम लोग उन्होंने मेरे साथ शर्त लगाई है कि इस वीडियो को कितने ज़्यादा लाइक्स और सब्सक्राइबर्स मिलते हैं, सो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब की और मुझे ये शर्ट जीतने दीजिएगा, क्योंकि मैंने भी आपके साथ एक अच्छी वाली और सही वाली स्लाइम वीडियो शेयर की है। और एक मैंने भी पहले भी एक स्लाइम वाली वीडियो ऐड की थी और उसमें मुझे ज़्यादा लाइक्स मिले थे क्योंकि वो एग की वाइटनेस से बनी थी और वो भी बिल्कुल पास थी। और आप प्लीज़ मेरे लिंक को ज्वाइन कीजिएगा, हादी होरर मेरे चैनल का नाम है, आप प्लीज़ जाइएगा उसमें और आप वो एग वाली स्लाइम वीडियो भी देखिएगा। और ये दोनों ही पास हैं, इन्हें हम 3 नेम से पुकार सकते हैं। नंबर 1 इज़ डो, डो तो ये लगती ही है शक्ल से। नंबर 2 स्लाइम, ये अंदर से स्लाइम है। नंबर 3 मैजिक कॉटन क्ले, और ये मैजिक कॉटन क्ले की ही तरह है। मैं आपको अभी दिखाती हूँ, मैं आपको प्रूव करके दिखाती हूँ, देखना भी। मैजिक कॉटन क्ले होती है ना इससे। हाँ जी बिल्कुल होती है इस तरह मैजिक कॉटन क्ले।